बैक टू आवर चैनल। तो गैस कैसे हैं आप सभी, आई होप कि आप सब अच्छे होंगे। तो गैस मैं गगन तमसा और आप लोग देख रहे हैं JH900 ब्लॉग्स चैनल पर। तो क्या बोलेंगे, आज थोड़ा सा क्या बोलते हैं, ये दामादिरी जा रहे हैं। तो दोस्त लोग बोले कि कुछ घूम लेते हैं, थोड़ा सा आज रथ पर्व भी है। तो चलो कुछ प्लानिंग किया जाए सोचें। तो आज हम लोग प्लानिंग किए हैं कि दामादिरी जाएंगे फिर से। कुछ दोस्त लोग आगे में हैं। तो अभी हम दोनों इधर हमें और इधर करगिल भाई है, करगिल भाई के साथ हम दोनों जा रहे हैं। तो इधर बोल रहा है यार। तो गैस थोड़ा सा यहाँ पे फ्यूल भरा लेते हैं हम लोग का स्कूटी में। हाँ अच्छा, तो गैस फाइनली फ्यूल तो भरा लिए। तो फ्यूल सब भरा लिए, तो अभी वापस हाँ। तो गैस अभी हम लोग क्या बोलते हैं, ये वाला कॉलेज मोड़ चौक बोलते हैं। तो कॉलेज मोड़ चौक में और दोस्त लोगों का इंतज़ार चल रहा है। तो देख सकते हो इधर, तो गैस देख सकते हो इधर क्या बोलते हैं, इधर हाँ 10-15 साल NH4 NH7 बन रहा है। और बहुत ही टूटा फूटा था, क्योंकि बाइक साइकिल भी पार होने तक के लिए दिक्कत होता था गैस। तो फाइनली बन गया। तो क्या बोलते हैं, अच्छा है बनाया है, ये फिनिशिंग तो नहीं हुआ है। पहुंच गए इधर दामोदर का सीन सब देख लो इधर। देख सकते हो यही है पानी तो सूख चुका है इधर। मेरा दोस्त का मैं इधर भाई लोग नहा भी रहे हैं। पानी तो ऊपर में जो दिख रहा है को दिखाते हैं। तो वहीं पे झूला है, वहीं झूलने के लिए मज़ा है। उधर भाई लोग झूल रहे हैं। यही तो सीन है।
देख सकते हो इधर का सीन सब। तो गाइस ओह तो गाइस वीडियो बना रहे हैं, बहुत मज़ा आ रहा है। तो इधर देख सकते हो इधर दामादिर का सीन सब। और तो गाइस क्या ही बोलेंगे, क्या सीन है यार, वंडरफुल सीन गाइस, बोलो ही मत यार, इतना मस्त सीन है। तो वहाँ पे क्या बोलते हैं झूला वूला भी है, तो उधर भी जाएंगे दिखाएंगे। तो इधर उससे उधर देखने से पहले इधर थोड़ा दिखा लेते हैं। क्या मस्त सीन है गाइस, देख सकते हो इधर। तो ऐसे देख सकते हो इधर यार, देख सकते हो इधर का सीन सब गाइस। तो वैसे यही झूला है, आदमी लोग यहीं आता है झूला झूलने के लिए।
चलो। तो दोस्तों फाइनली ऊपर मंदिर से दर्शन वर्शन कर लिए, अभी वापस नीचे उतर रहे हैं। और इधर देख सकते हो नीचे का सीन सब। और क्या ही बोलेंगे गाइस, मेरा एक चप्पल कहीं नीचे गिर गया गाइस। हाँ इधर एक ही चप्पल है मेरा, तो और एक कहीं नीचे गिरा हुआ है। और उधर सारा दोस्त सब उधर उस साइड में है। अरे मोटा वाला अंकल टूट जाएगा। ओ गाइस देख सकते हो इधर कूदना पड़ रहा है। ओह तो गाइस देख सकते हो इधर का क्या ही सीन है। तो गाइस देख सकते हो पानी का क्या सीन है इधर का। अरे गाइस देख रहे हो इधर पानी कितना मस्त टाइप से निकल रहा है। और इधर का नज़ारा सब देख लो। ओह क्या सीन है गाइस, दिख रहा है ना अच्छे से। हाँ चलो। हाँ या तो गाइस अभी फ़ोटो शूट चल रहे हैं यहाँ, बहुत ही भयंकर टाइप से। आप लोग फ़ोटो वोटो देखना चाहेंगे तो इंस्टाग्राम में आ सकते हो। ओहो अरे यार इसीलिए ड्राइवर चेंज हो गया।